सांस की प्रॉब्लम ये एक कॉमन सी प्रॉब्लम है और छोटे बच्चों और बुजुर्गों पर इसका ज़्यादा असर होता है। तो सांस की प्रॉब्लम के लिए एक तो श्वास का व्यायाम करें। श्वास का व्यायाम ही प्राणायाम है। प्राण मीन श्वास, ब्रेथ, एक्सरसाइज ऑफ ब्रेथ, दिस इज कॉल्ड प्राणायाम है। तो प्राणायाम से आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम अच्छा होगा। तो बच्चे हों या बुजुर्ग हों, सभी को एक तो प्राणायाम करना चाहिए श्वास के लिए। दूसरी बात, प्राणायाम तो करें आराम आराम से जितना कर पाएं। सांस के लिए सबसे अच्छी चीज़ है गिलोय घनवटी, संजीवनी वटी, लक्ष्मी विलास। तीन में से जो भी आपको अनुकूल पड़े। गिलोय घनवटी तो सबको अनुकूल पड़ती है। बहुत ज़्यादा कफ कोल्ड है तो संजीवनी और लक्ष्मी विलास, या गिलोय घनवटी एक गोली, लक्ष्मी विलास एक गोली, संजीवनी एक गोली, तीन तीन गोली ले लीजिए। जो काढ़ा पी सकें तो स्वासारी काढ़ा पी लीजिए। रेडीमेड चाहिए तो स्वासारी प्रवाही लिक्विड ले लीजिए। और बहुत ज़्यादा क्रोनिक अस्थमा है, बहुत पुराना दमा, श्वास की बीमारी है, बहुत पुराना नज़ला है, तो उसके लिए औषध दर्शन एक पुस्तक है हमारी, उसमें भी उपाय लिखा हुआ है। हमारे पतंजलि मेगा स्टोर, पतंजलि चिकित्सालय, पतंजलि आरोग्य केंद्रों पर हमारे वैद्य भी ये सजेस्ट करते हैं और हमने इससे लाखों करोड़ों लोगों को ठीक किया है। मैं कुछ प्रिस्क्रिप्शन बता रहा हूँ आपको। श्वासारी 20 ग्राम, त्रिकुटा 20 ग्राम, सीतोपलादी 20 ग्राम, प्रवाल पिष्टी 5 से 10 ग्राम, गोदंती 10 ग्राम। और बहुत ज़्यादा क्रोनिक है तो स्वर्ण वसंत मालती थोड़ा महंगा होता है, ये भी 2-3 ग्राम ले सकते हैं। और शहद में मिला करके सारी चीज़ें 1-1 ग्राम से लेकर के 2-2 ग्राम शहद के साथ चटा दीजिए। कितना ही भयंकर अस्थमा हो। डॉक्टर कहते हैं कि दमा दम के साथ जाता है, मैं कहता हूँ दमा एकदम जाता है। अब जो मैंने प्रयोग बताया आप करके देख लीजिए।